हाँ भाई, कैसे हैं अपन? ठीक ठाक हैं, खैर खैरियत से हैं, फिट फाट हैं। अच्छा, अक्सर अपन गाड़ी चलाते हैं, नई या पुरानी। गाड़ियों के अंदर से दरवाज़ों की शीटों से छन छन की आवाज़ आना शुरू हो जाती है, रोड रास्तों की वजह से। ठीक है, और हमारी जितनी भी गाड़ियाँ आ रही हैं नई, उसमें इस तरीके से कैचर्स दिए हुए हैं। स्क्रू नट का इस्तेमाल बहुत कम होता है। तो हमारे जितने दरवाजे होते हैं, चारों दरवाज़ों की जो फिटिंग होती है, ये ठीक है, इसमें नीचे से कहीं ना कहीं जगह खाली होती है। देखें, इस वाली गाड़ी में मेरे पास सुजुकी स्विफ्ट है, यहाँ से इसकी जगह खाली है ठीक ठाक, क्योंकि मोल्डिंग आ जाती है ना, तो कुछ ना कुछ जगह स्पेस ऐसे करोला में भी है, सिटी में भी है, सुजुकी की गाड़ियों में है, होंडा में भी है। ठीक है, तो हम करेंगे क्या, ऐसे बैठे बैठे ख्याल आया, मतलब चलो एक्सपेरिमेंट करते हैं, आप लोगों के साथ शेयर करते हैं। अगर आप लोगों को सही लगा तो आप भी ट्राई कीजिएगा और फीडबैक ज़रूर दीजिएगा। ठीक है, कि ये भाई ये जुगाड़ सही है या कोई घंटा फ़र्क नहीं पड़ा इस पर। ठीक है, तो अपन ने किया क्या है कि ऐसी शीट आती है, थर्मोकोल शीट कहलाती है। ये पैकिंग शीट्स होती हैं गाड़ी जो सामान हम मंगवाते हैं, होम अप्लाइंसेस या XYZ जितनी भी चीज़ें होती हैं, उसमें से निकल आती है। उसमें से मैंने संभाल के रखी हुई एक दो शीटें, काम आ जाती हैं सर बहुत। तो इसमें से हमने कटर लिया, पेपर कटर। इसमें से हमने ऐसे 2 पीस काट लिए, ऐसे 2-3 पीसेस काट लिए। ठीक है, अब हम करेंगे क्या कि इसको इसके अंदर फिक्स करने की कोशिश करेंगे। ठीक है, इस दरवाजे में से छन छन की आवाज़ आ रही थी। अब हमने किया क्या कि, और हमने क्यों किया कि इस वजह से किया कि दरवाज़े को सपोर्ट मिल जाए, टाइट हो जाए, और अगर कोई चीज़ टकरा रही या चींपा करे तो ये थर्मोकोल शीट या पैकिंग शीट उसको एब्जॉर्ब कर ले। अब ये जुगाड़ अपन ने किया है सही, आप लोग भी ट्राई करें घर में, 5 मिनट का काम है। और फिर शेयर कर कीजिएगा अपना एक्सपीरियंस कि गाड़ी चलाने में कोई आवाज़ की या नॉइज़ की कोई कमी हुई है या नहीं। थैंक यू।